बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक GLI 1300 सीसी ऑटोमेटिक गाड़ी पर है। 17 मॉडल ये गाड़ी है। ये भाई आए हैं शेखुपुरा से गाड़ी लेकर। ठीक है, इनकी गाड़ी के अंदर जो मसला आ रहा है फ्यूल एवरेज का आ रहा है। गाड़ी शहर के अंदर तकरीबन 6 साढ़े 6 करती है और लॉन्ग पर तकरीबन 9 साढ़े 9 10 के नीचे नीचे करती है ये एवरेज। ठीक है, 1300 सीसी ऑटो गाड़ी है। तो इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है, किस वजह से ये गाड़ी ऐसे कर रही है। गाड़ी टोटल चली हुई है 73,000 किलोमीटर मीटर के हिसाब से। ठीक है जी, तो इस गाड़ी में जो है वो हमने इंजन ट्यूनिंग वाइज जो है वो सबसे पहले खोला है इसका साइलेंसर कैटालिटिक कन्वर्टर जो है, जिसको जाली भी कहते हैं, पट्टी भी कहते हैं। ठीक है, इसका देखें एक एक सुराख नज़र आ रहा है। गाड़ी बिल्कुल जो है वो इसका कैटालिटिक कन्वर्टर अंदर से साफ़ सुथरा है। इसको हवा वगैरह लगा कर ठीक है वापस लगा देंगे। बिल्कुल अंदर से नीट एंड क्लीन है, कोई केमिकल वगैरह नहीं लगाएंगे, कुछ नहीं इसे करेंगे क्योंकि उसका फ़ायदा नहीं है, उल्टा उसका नुकसान है। ठीक है जी, तो इसको इसी तरीके से वापस लगा देंगे। इंजन ट्यूनिंग वाइज जो है वो कौन कौन सी चीज़ हमने खोली है वो मैं आपको दिखाऊंगा। कंप्लीट इसकी इंजन ट्यूनिंग इंशाल्लाह हम करेंगे। उसमें एक एक चीज़ जो है वो इसकी सर्विस होने वाली सर्विस करेंगे, जो तब्दील होने वाली है वो तब्दील करेंगे। ठीक है जी, तो इसके इंजन ट्यूनिंग में जो है वो हमने सबसे पहले खोली है इसकी थ्रॉटल बॉडी। ठीक है जी, फ्यूल फिल्टर, उसके बाद इसके फ्यूल इंजेक्टर, उसके बाद इसके जो है वो स्पार्क प्लग, और इसका ये मैप खोला है। इसको मैप भी कहते हैं, मैप सेंसर भी कहते हैं। ठीक है, इसको जो है वो थोड़ा सा मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या मसला है। ठीक है जी, तो ये चेक करें, इसके ऊपर जो है एक बाकायदा मिट्टी की तह जमी हुई है। ठीक है, इसके जैनर के ऊपर। इस वजह से भी जो है वो गाड़ी पेट्रोल बहुत ज़्यादा खाती है, इवन के गाड़ी काला धुआं तक देना शुरू कर देती है। ठीक है जी, उसके बाद जो है जनाब इसका फ्यूल फिल्टर हम सर्विस करेंगे। स्पार्क प्लग जो है इसके तब्दील होने वाले थे वो भाई ने ला दिए हैं, ये हम इसके तब्दील करेंगे। 2 नासा क्लीनर बड़ी स्प्रे मंगवाई हैं, इसके साथ हम इसकी चीज़ें थ्रॉटल बॉडी वगैरह फ्यूल फिल्टर असम्बली वगैरह सर्विस करेंगे। ऑक्सीजन सेंसर खोला है तो इसको साफ़ करके बफ वगैरह लगा के स्प्रे से अच्छे तरीके से इसको वापस लगा देंगे। फ्यूल फिल्टर असम्बली जो है इसको हम जनाब डिसअसेंबल कर लें, इसका रेगुलेटर वगैरह फ्यूल पंप वगैरह अंदर से निकाल लें। उसके बाद जो है वो इसको सर्विस करेंगे। ठीक है, क्योंकि इस गाड़ी को जो है वो हमने चेक किया है तो ये गाड़ी मीटर के हिसाब से तो 73,000 चली हुई थी, लेकिन जो है ये गाड़ी कंडीशन के हिसाब से, चीज़ों के हिसाब से पता चलता था कि ये गाड़ी लाख से ऊपर चली हुई है, तकरीबन 1.5 लाख गाड़ी चली हुई है। ठीक, तो खैर इसका जो है वो हम फ्यूल फिल्टर असम्बली फ़िलहाल यही सर्विस करेंगे। कंपनी की रिकमेंडेशन तो ये होती है कि इसको जो है वो 80,000 पे तब्दील किया जाए, लेकिन कोई बंदा तकरीबन तब्दील नहीं करता। इसको सर्विस वगैरह करवा कर जो है बार बार से साफ़ करवा कर जो है वो ले ही जाते हैं लाख से ऊपर, तकरीबन 1.5 लाख के करीब करीब जो है वो जाके हर बंदा इसको तब्दील करता है। ठीक है जी, तो इसको जो है वो नासा क्लीनर स्प्रे और हवा के प्रेशर के साथ जो है वो हम साफ़ करेंगे। ठीक है जी, तो ट्रे मैंने साफ़ कर ली ताकि आपको नज़र आ सके। वो देखें नीचे कितना जो है वो कचरा इसके अंदर से, समझ लें ब्लैक इसके अंदर से निकल रहा है। यही कचरा जो है वो हमारे फ्यूल इंजेक्टर तक जाता है, और इंजेक्टर जो है वो चोक होते हैं, फिर गाड़ी भारी चलती है, पेट्रोल ज़्यादा लेती है, चढ़ाइयों पे ज़ोर लेती है, एवरेज वगैरह अच्छी नहीं होती। ठीक है जी, इसी को जो है वो हम सर्विस करेंगे, साफ़ करके लगा देंगे। अब होता यह है मार्केट में कि ये चीज़ जिसको हम साफ़ कर रहे हैं ना, बेसिकली ये पीस जो है इसको फ़िल्टर कहते हैं। मार्केट में सिर्फ ये चीज़ चेंज होती है। कैसे चेंज करते हैं कि ये वाला जो लगा हुआ है ना नीचे, ये वाला जो है ठीक है ब्लैक पाइप, इसको यहाँ से काट कर नया लगा के इसके ऊपर सुई गैस वाला क्लम्प लगा देते हैं और कहते हैं कि जी फ़िल्टर चेंज हो गया। जब उसका रिज़ल्ट फिर ये निकलता है कि गाड़ी जो है वो सुबह ठंडी कंडीशन में या 3-4 घंटे जब गाड़ी खड़ी रहती है तो गाड़ी लॉन्ग स्टार्टिंग करना शुरू कर देती है। मतलब कि पहले सलफ पे गाड़ी जो है वो लंबा सलफ लेके स्टार्ट होती है। कुछ गाड़ियों में इतना ज़्यादा फॉल्ट आ जाता है कि वो गाड़ियाँ जो हैं वो फिर 2 सलफ लेके स्टार्ट होना शुरू कर देती हैं। उसकी वजह ये होती है कि जब हम जहाँ पे क्लम्प कसते हैं ना, वहाँ से जो है वो जब सारी रात गाड़ी खड़ी रहती है तो गाड़ी जो है ना हवा ले जाती है, सारा पेट्रोल जो है वो नीचे फ्यूल टैंक में उतर जाता है। जब स्टार्ट करते हैं तो वही पेट्रोल फ्यूल इंजेक्टर तक जाते जाते जब 5-6 सेकंड भी ले जाता है ना, तो उसको हम लॉन्ग स्टार्टिंग में काउंट करते हैं कि लॉन्ग स्टार्टिंग है। ठीक है जी, तो ये देखें इसके अंदर जो है वो जैसे जैसे हम हवा का प्रेशर देते हैं ना, ठीक है, ऐसे स्प्रे मार के उसके बाद हवा का प्रेशर देते हैं तो अंदर से जो है वो बिल्कुल ब्लैक कचरा निकल रहा है। अच्छा, इस गाड़ी में एक और फॉल्ट बड़ा मज़ेदार था। ठीक है, भाई से मैंने पूछा कि भाई आप इसमें इंजन ऑयल का ग्रेड कौन सा इस्तेमाल करते हैं, तो भाई ने कहा जी हम 1040 इसमें डाल रहे हैं। वो किसी कंपनी का डाल रहे थे। ठीक है, 1040। तो मैंने उनसे कहा कि भाई आपने इसमें 1040 इंजन ऑयल नहीं डालना, ठीक है, इसमें आपने डालना है 5W30। ठीक है, 530 जो है वो उस ग्रेड का इंजन ऑयल डालना है। सर्दी गर्मी का जो है वो उसमें कोई चक्कर नहीं है। ठीक है, ना तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा यहाँ पे गर्मी होती है, ना बहुत ज़्यादा -डिग्री की
ठंड होती है, सर्दी होती है, ठीक है। तो आपने जो है वो हर मौसम में 530 जो है वो 5W30 किसी भी अच्छी कंपनी का जो आपको पसंद हो 530 ग्रेड आपने हमेशा यूज़ करना है। वो चाहे आपकी गाड़ी 3 लाख तक ऐसे ही चल जाए, 3.5 लाख तक चल जाए, ठीक है, उसको 5-6 हज़ार रुपये तब्दील करते रहना है और तकरीबन जो है उसको आपने 3 लाख से ज़्यादा तक वही चलाना है। तब तक चलाना है कि जब आपको महसूस हो ना कि यार आपकी गाड़ी 530 इंजन ऑयल कम करना शुरू हो गई है, ठीक है। उसके बाद आपने जो है वो 10-40 पे आना है, फिर उसके बाद जो है वो 20-50 पे आना है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है इसका ग्रेड भी हमने 530 करवाया है, ठीक है। बाकी चीज़ें जो है फ़िल्टर वगैरह ये हम सर्विस कर रहे हैं। अच्छा एक चीज़ और बता दूँ, ये जो GLI 1300 सीसी ऑटो होती है और सिटी जो है 1314 मॉडल 1300 सीसी ऑटो होती है, ठीक है। सिटी और GLI 1300 सीसी ऑटो, इन गाड़ियों की पेट्रोल एवरेज बिल्कुल अच्छी नहीं होती, ठीक है, लेकिन इतनी ख़राब भी नहीं होती जितनी इस गाड़ी की थी, खैर। लेकिन हालांकि जो सिटी एस्पायर होती है 1500 सीसी ऑटो, उसकी एवरेज और पिकअप बहुत अच्छा होता है। इसी तरीके से जो अल्टस होती है 1600 सीसी ऑटो, उसकी पिकअप और फ्यूल एवरेज अच्छी होती है, ठीक है। जबकि ये दोनों गाड़ियां जो हैं सिटी और GLI 1300 सीसी ऑटो जो हैं, इनका ना तो पिकअप बहुत अच्छा होता है, एक्सीलेटर देते हैं तो इनकी जान ही निकल जाती है, गाड़ी बिल्कुल जो है शोर करता है उसका इंजन, फिर जो है वो गाड़ी उठती है, ठीक है। और ना इनका पिकअप अच्छा है, ना फ्यूल एवरेज अच्छी होती है। तो कोशिश किया करें जब भी इन्हें सिटी लें तो 1500 सीसी ऑटो लें, और अगर जो है वो GLI लें तो फिर GLI ना लें, अल्टस लें 1600 सीसी ऑटो। ये गाड़ियाँ आपको बेहतरीन किस्म का फ्यूल एवरेज भी देंगी और पिकअप भी इनका बहुत अच्छा होगा, चढ़ाइयों वगैरह पे भी मसला नहीं करेंगी, ठीक है जी। तो फाइनल लुक ये निकली है हमारे फ्यूल फ़िल्टर की, ठीक है। सर्विस इसको कर दिया है, तो चीज़ें फ़िट करके जो है वो आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी का रिज़ल्ट जो है वो क्या निकला है, ठीक है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी हमने रोड पे चेक की है, फिट करने के बाद सारी चीज़ें, ठीक है। प्लग इसके तब्दील किए हैं, भाई मेरे साथ बैठे हुए हैं गाड़ी वाले, ठीक है। इसी गाड़ी को हमने पहले भी चेक किया था रोड पे रीसेट करके, लेकिन इस शहर के अंदर गाड़ी की एवरेज आपने देखी थी 6 थी, और वही गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह शहर के अंदर हम दोबारा चला रहे हैं, 11 एवरेज दे रही है, लेकिन ये 10 पे स्टिल होगी तकरीबन, ठीक है। और लॉन्ग पे अच्छी एवरेज देगी इंशाल्लाह। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।